back to my channel. So this is my new Triumph Speed 400. So let me just talk about the bike. This is a 400cc single cylinder liquid cool engine which produces 40 bhp and 37.5 nm of torque. And as you can see, this is not a stock bike. So first thing you can see on this bike is this touring seat. This you have to buy separately. This is very comfortable. And second thing is this rear view mirror. This is not stock. And this LED indicators, the engine crash guard. So there are a lot of accessories on this bike. It is not a stock. So there are mudguard extender as well. This and in the front. As you can see, I have installed the engine sum guard also. And yeah, also the tank pad. So these are the accessories which I have installed on my Triumph Speed 400. And now, enough talking, let's ride this beast. So here is the bike, and now let's ride this beast. First, listen to the exhaust note. Let's go. One thing I want to tell you, इसका exhaust note मुझे बहुत पसंद आया man. While riding, it sounds way too good man. Now let's start with the sitting posture. As you can see, I am sitting upright. Very comfortable riding posture. Long rides में, city rides में बिल्कुल भी आपको problem नहीं होगा. And talking about the suspension, wait, about the suspension, I'll cover it in the last because it is a very special topic. This bike is very comfortable riding in the cities as well as on the highway because इसमें torque ना बहुत ज़्यादा है. सो वो हेल्प करता है आपको व्हीकल्स ओवरटेक करने में क्विकली. सो एज यू कैन सी राइट नाउ आई एम इन द फोर्थ गियर एंड द स्पीड यू कैन सी, फिर भी इंजन में कोई नॉकिंग नहीं है. इंजन इज़ रनिंग वेरी वेरी स्मूथ. सी थर्ड गियर पे मैंने इजीली इस गाड़ी को वेट. सी द पुल, अमेजिंग पुल मैन. About the mileage, on highways you will get easily around 30, but if you are riding it in a city where there are a lot of traffic, you will get around 25 kmph ka mileage. So yeah, that is the thing. And if you ride it in a city, bike heats up a lot as of now. I think after first servicing that issue will be solved, I guess. I hope so. So ye bike chalane ke liye aapko shoes to pehnna padega kyunki जो हीट होता है इंजन वो डायरेक्टली आपका पैर पे ट्रांसफर करता है हीट. सो आपको शूज़ तो कंपलसरी है बाइक पे. नाउ वी विल गेट अ स्ट्रेच. लेट्स ओपन द थ्रॉटल अ लिटिल बिट. ओके वेट, लेट मी डू अ क्विक 0 to 100 फ्रॉम हियर. सो आई एम इन द फर्स्ट गियर. लेट्स गो. वेरी क्विक. मैंने ज़्यादा पुल नहीं किया बाइक को टिल द लिमिट बिकॉज द इंजन इज़ न्यू एंड आई डोंट वॉन्ट टू पुल इट हार्डर. सो यू गॉट द रफ आइडिया हाउ पावरफुल दिस मशीन इज. अगेन टॉकिंग अबाउट द इंजन, टिल 100 kmph द बाइक इज़ वेरी वेरी स्मूथ. देर आर नो वाइब्रेशंस एट ऑल. बट वंस यू क्रॉस 100 kmph द वाइब्रेशंस किक्स इन. सो यू कैन फील वाइब्रेशंस ऑल ओवर द बाइक, ऑन द हैंडल बार, ऑन द टैंक पैड, ऑन द फुट पैक्स, एवरीवेयर. So I think the cruising speed of this bike will be around 115 to 120 because उसके ऊपर तो आप जा नहीं सकते because this is a naked bike. So naked bike पे क्या होता है कि आपको wind blast बहुत ही ज़्यादा मारता है.
So yeah, that is the thing. You can easily cruise at 120 on this bike if you are wearing all the riding gears and all. और मुझे इस पर आदत डालना पड़ेगा क्योंकि आई एम यूज टू माई R15 बिकॉज फ्रॉम द पास्ट 5 years आई एम राइडिंग स्पोर्ट्स बाइक लाइक उसको एरोडाइनमिक्स है और हाई स्पीड पे उतना विंड ब्लास्ट मालूम नहीं पड़ता है. सो इसमें क्या हुआ, 100 के स्पीड पे इतना ज़्यादा विंड ब्लास्ट मारता है कि आप ऐसा लगता है कि आप उड़ के जाओगे. सो या दैट इज़ द थिंग ऑन अ नेकेड बाइक. सो नाउ आई टॉक अबाउट माई फेवरेट पॉइंट, सस्पेंशन. इतना अच्छा सस्पेंशन है इस बाइक का, लिटरली आई एम फीलिंग लाइक आई एम सिटिंग ऑन अ एक्सपल्स 200. आई एम नॉट किडिंग, इसका सस्पेंशन इतना अच्छे से सेटअप किया है ट्रायम्फ ने. लाइक ऑन द बैड रोड्स एज वेल एज ऑन द हाईवे, हैंडलिंग बाइक का इतना अच्छा है कि आप इजीली फ्लिक कर सकते हो ट्रैफिक से. इट इज़ लाइक अ KTM बाइक. सस्पेंशन इज डैम गुड ऑन दिस बाइक. आई लव द सस्पेंशन सेटअप मैन, इट इज़ वेरी परफेक्ट. ऑल द बाइक शुड गेट दिस टाइप ऑफ सस्पेंशन सेटअप मैन, इट इज़ वेरी कम्फर्टेबल. और ऊपर से इस पर मैंने टूरिंग सीट डाला है तो मेरा बाइक अभी काफ़ी कंफर्टेबल है. इस पर मैं जितना चाहे लॉन्ग राइड कर सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है. और कल मैंने इसको ऑलमोस्ट 150 किलोमीटर्स राइड किया, आई हैड नो इश्यूज एट ऑल. इट इज़ वेरी कंफर्टेबल. सो आई एम वेरी हैप्पी विद दिस बाइक मैन. अभी देखना है कि ये बाइक लॉन्ग टाइम में कैसा परफॉर्म करेगी. अभी तक तो मैं कुछ ज़्यादा बोल नहीं सकता बिकॉज बाइक इज़ न्यू, एक्सपीरियंस इज़ न्यू. सो देखेंगे लॉन्ग टर्म पर क्या क्या इशूज़ आते हैं. And I will make more videos on it. Videos मैं लाता रहूँगा आपके लिए. Subscribe करके रखना आप अगर चैनल पे नए हो तो. We'll talk about ownership review. We'll talk about pros and cons. वो बाद में आएगा वीडियो. So stay tuned for that. अभी तक तो मुझे इतना इसमें कुछ ऐसा नेगेटिव चीज़ें दिखी नहीं. एंड द मोस्ट पॉजिटिव थिंग ऑन दिस बाइक इज़ द फिट एंड फिनिश एंड द बिल्ड क्वालिटी. लाइक इट इज़ ऑन एन अदर लेवल ब्रो. जो बाइक मुड़ मुड़ के देखते हैं ना लोग रोड्स पे, लाइक इट गिव्स यू अ प्रीमियम फीलिंग लाइक यू आर राइडिंग अ ट्रायम्फ मोटरसाइकिल. सो दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. एंड ट्रायम्फ इज़ वन ऑफ माई फेवरेट ब्रांड. थोड़ा सा भगा के देखते हैं बाइक यहाँ से. See, I am on the fourth gear, 60 speed. Opening the throttle. Oh my god! Very powerful, very powerful. Only thing is, I don't want to pull this bike too much to its limit. और limit में तो कभी मैं लेके जा ही नहीं सकता क्योंकि as मैंने बोला आपको naked bike है तो थोड़ा रिस्की हो जाता है विंड ब्लास्ट के कारण. सो मैक्सिमम स्पीड विल बी 130 भी बहुत हो गया ब्रो. फर्स्ट सर्विसिंग इसका 1000 किलोमीटर्स पे है एंड राइट नाउ यू कैन सी 202 किलोमीटर्स आई हैव डन. सो बाइक लेके सिर्फ 2 ही दिन हुआ है एंड ऑलरेडी बाइक 202 किलोमीटर चल चुकी है. सो आई थिंक 1000 किलोमीटर विद इन अ मंथ हो ही जाएगा. एंड वन सरप्राइज इज़ कमिंग फॉर यू गाइज. इस पर मैं और अमोग दोनों मिलके एक बहुत ही लंबा राइड मारने वाले हैं. लोकेशन अभी तक हमने डिसाइड नहीं किया है. सो आई थिंक इन अक्टूबर ज़्यादा करके हम लोग जाएंगे लॉन्ग राइड पे. लॉन्गेस्ट राइड एवर ऑन अ मोटरसाइकिल. सो या स्टे ट्यून फॉर दैट ऑल्सो. सो और क्या ही बचा है मैन इस बाइक के बारे में बात करने के लिए. इट इज़ वेरी परफेक्ट. आई एम एन्जॉइंग दिस बेस्ट. अभी जैसे कि मैं इतने देर से चला रहा हूँ, आई कैन फील द हीट ऑन माई लेग्स. लेट्स ओवरटेक दिस व्हीकल्स. सी 120 km/h इन नो टाइम. द बाइक इज रनिंग ऑन द अपोलो टायर्स, वेरी स्टिकी टायर. कॉर्नरिंग में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दे रही है टायर्स. सो टैंक कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो इट हैज़ अ 14 liters टैंक. सो डिसेंट इनफ टू डू अ लॉन्ग राइड्स. अगर 15-16 liters का होता तो और भी ज़्यादा अच्छा होता, बट
इस प्राइस पॉइंट पे आपको इतने सारे फीचर्स, इतना प्रीमियम क्वालिटी मिल रहा है तो यू कांट कंप्लेन मैन। ऑन रोड पड़ती है ये बाइक अराउंड 2,84,000 विच इज़ वेरी वेरी एग्रेसिव प्राइसिंग। आई मीन जितना कुछ ट्रायम्फ प्रोवाइड कर रहा है इस बाइक में, इट इज़ टॉप नॉच क्वालिटी, फिट एंड फिनिश, द सस्पेंशन, द पावर, एवरीथिंग इज़ टॉप नॉच ऑन दिस बाइक। सो आँख बंद करके इस बाइक को आप ले सकते हो, नो इश्यूज़ एट ऑल। इफ़ यू लव स्क्रैम्बलर यू कैन गो फॉर इट, बट स्क्रैम्बलर का और स्पीड का थोड़ा पावर डिलीवरी थोड़ा डिफरेंट है, मैंने वो भी टेस्ट राइड लिया था। सो या दैट इज़ द थिंग, आई लव द ट्रायम्फ स्पीड 400। सो या दिस वॉज माई राइड रिव्यू ऑन द स्पीड 400। अभी अमोक चलाएगा। सो दिस वॉज माई फर्स्ट राइड इम्प्रेशन ऑन माई न्यू ट्रायम्फ स्पीड 400। इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज टू शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अमेजिंग वीडियोज एंड आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।